कोल्ड एंड कफ आर वेरी कॉमन अमंग इन्फेंट एंड टॉडलर्स, क्योंकि इस टाइम उनका इम्यून सिस्टम बिल्ड हो रहा होता है। मोस्टली कॉमन कोल्ड का रीजन होता है वायरल इन्फेक्शन, जिस पर डॉक्टर भी हमें मेडिसिन प्रिस्क्राइब नहीं करते। वायरल इन्फेक्शन अपने आप 14 डेज में ठीक हो जाता है, बट एज अ पेरेंट्स हमारे लिए ये हार्ड हो जाता है कि हमारा बच्चा पूरी नाइट कंजेशन की वजह से ब्रीथ नहीं कर पा रहा है, पूरी नाइट उसे कफिंग आ रही है, इवन कंजेशन की वजह से उसका एपिटाइट डाउन हो चुका है। तो क्या हम ऐसा होम रेमेडी अपनाएं जिससे बच्चों को इस वायरल इन्फेक्शन से रिलीफ मिले? तो आज मैं आपके सामने शेयर करने जा रही हूँ 12 इफेक्टिव होम रेमेडीज जो आपके बच्चों के लिए बहुत इफेक्टिव होगा। इवन ये मैं अपने बच्चों के लिए फॉलो करती हूँ, जो डॉक्टर द्वारा भी सजेस्टेड है। हे गाइस, किट हियर एंड वेलकम बैक टू माय चैनल मम्मा सुपर किड्स। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे देन प्लीज डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकन, जिससे आपको मेरे नए वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहेंगे। तो चलिए अब फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट होम रेमेडी में आता है सलाइन ड्रॉप या फिर सलाइन स्प्रे। ये बहुत ही सेफेस्ट और इफेक्टिव वे है बेबीज और छोटे बच्चों के कंजेशन को क्लियर करने में। सलाइन सॉल्यूशन बेसिकली एक सॉल्ट वाटर होता है। मैं आपको इसकी एक बॉटल शो करती हूँ। इस तरीके से इसकी बॉटल आती है। इसकी 1 या 2 बूंद आप बच्चों के नोज पे डाल दीजिए और बच्चों का म्यूकस बहुत ही इजीली क्लियर हो जाएगा। सेकंड है नेजल एस्पिरेटर। नेजल एस्पिरेटर बेसिकली एक स्मॉल डिवाइस होता है जिसमें हम बच्चे के म्यूकस को सक करके बाहर निकालते हैं लाइक दिस। ये पॉइंट है वो बच्चे के नोज में जाएगा और ये हमारे माउथ में। इसे हमें हल्के से सक करके बच्चे के म्यूकस को बाहर निकालना है। ये साउंड थोड़ा वियर्ड लगता है, हमें भी लगता था स्टार्टिंग में, बट मोस्ट इफेक्टिव वे यही है बच्चे के म्यूकस निकालने का। क्योंकि जो बेबीज होते हैं, छोटे बच्चे होते हैं जिन्हें नोज ब्लॉक करना नहीं आता, और नोज ब्लॉक होने की वजह से ना तो वो फीड कर पाते हैं ना तो अच्छे से ब्रीथ कर पाते हैं। सो दिस इज वेरी इफेक्टिव वे। इसके यूज करने से पहले हमें सलाइन ड्रॉप यूज करना है पहले, फिर सेकंड हमें ये स्टेप फॉलो करना है, क्योंकि सलाइन यूज करने से बच्चों का म्यूकस लूज हो जाता है और इसे हम सक करके बाहर निकाल लें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। थर्ड है एलिवेटेड हेड। अब बच्चे को जब भी सुला रही हैं तो उनके हेड के पीछे एक्स्ट्रा पिलो जरूर रख दें, क्योंकि ग्रेविटी फोर्स की वजह से म्यूकस बेबी के एयरवे में इकट्ठा नहीं होगा और बच्चे को एक अच्छी नींद आएगी। इससे बच्चे के कफिंग में भी बहुत रिलीफ मिलेगा। फोर्थ है कूल मिस्ट ह्यूमिडिफायर। बेसिकली कूल मिस्ट ह्यूमिडिफायर एयर में मॉइस्चर देने का काम करता है। विंटर सीजन में एयर ड्राई होने की वजह से भी बच्चों को बार बार कफिंग आती है, नेजल कंजेशन के प्रॉब्लम आते हैं, तो वहाँ पे ह्यूमिडिफायर यूज किया जाता है। ह्यूमिडिफायर एयर में मॉइस्चर बनाए रखता है। अगर आप बच्चे के रूम में ह्यूमिडिफायर यूज कर रही है तो इस बात का जरूर ध्यान रखें कि उसे हमेशा क्लीन करते रहें, उसका पानी रेगुलर चेंज करते रहें डेली बेसिस पे, क्योंकि इनमें बैक्टीरिया और मोल्ड होने के भी चांसेस बहुत जल्दी होते हैं। फिफ्थ है स्टीम। स्टीम भी एक इफेक्टिव वे होता है नेजल कंजेशन को दूर करने और म्यूकस को लूजन करने में। ये एयर को मॉइस्ट भी करने का काम करता है। इसके लिए मैं क्या करती हूँ, बाथरूम में हॉट शावर को ऑन कर देती हूँ और डोर क्लोज कर देती हूँ, जिससे बाथरूम में ये स्टीम बना रहे। और अराउंड 8 to 10 मिनट्स में अपने बच्चे के साथ में बाथरूम में रहती हूँ, जिससे बच्चा जब वो ब्रीद करता है तो उसके ब्लॉक नोज इजिली ओपन हो जाते हैं। सिक्स्थ है हाइड्रेट। बच्चे को हाइड्रेट जरूर रखें। अगर बच्चा ब्रेस्ट मिल्क में है तो उसे एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट मिल्क कराएं, क्योंकि ब्रेस्ट मिल्क में एंटीबॉडीज होती हैं और ये इम्यून को बिल्ड करने का काम करता है। अगर बच्चा बड़ा हो गया है और उसे कुछ खाने या पीने का मन नहीं कर रहा, या फिर कुछ खाने या पीने से उसे वोमिटिंग हो रही है, तो उसे खाने के लिए फोर्स न करें। उसे थोड़े थोड़े इंटरवल में, थोड़े थोड़े क्वांटिटी में खाने के लिए या फिर पीने के लिए दें। इससे बच्चे को वोमिटिंग नहीं होगी और बच्चा भी हाइड्रेट रहेगा। सेवंथ है मस्टर्ड ऑयल इन्फ्यूज्ड विथ गार्लिक एंड कैरम सीड। एज यू नो कि
मस्टर्ड ऑयल के खुद के एक वार्म प्रॉपर्टीज़ होते हैं, साथ ही साथ में गार्लिक एंड कैरम सीड्स में एंटी वायरल एंड एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होते हैं। इस ऑयल को बनाने के लिए हमें चाहिए 1/4 कप मस्टर्ड ऑयल, जिसे हमें अच्छी तरीके से गर्म कर देना है। जब ऑयल हमारा गर्म हो जाए तब हमें उसमें डालना है 2 क्रश किए हुए गार्लिक, साथ में 1 टीस्पून कैरम सीड्स। जब हमारा गार्लिक का कलर चेंज हो जाए, थोड़ा सा ब्राउन हो जाए, उसे बिल्कुल पूरी तरीके से नहीं जलाना है, तब हमें गैस ऑफ कर देना है और इसे स्ट्रेन करके एक बॉटल में रख लें। इस ऑयल को हमें बच्चे के फीट में मसाज करने हैं, बच्चे के बैक में, बच्चे के चेस्ट में उसे हल्के हाथों से मसाज करना है। ये ऑयल बहुत इफेक्टिव होता है, इससे बॉडी में गर्म आहट आती है और बच्चे के म्यूकस में भी रिलीफ मिलता है, उसका म्यूकस भी लूज होता है। नेक्स्ट है चेस्ट रब। अगर बच्चा 3 महीने से बड़ा हो गया है तो उसकी चेस्ट कंजेशन को क्लियर करने का सबसे अच्छा सॉल्यूशन होता है विक्स बेबी रब अप्लाई करने का। आपने सुना होगा कि छोटे बच्चों के में विक्स वेपर रब अप्लाई नहीं करना चाहिए, वो हार्मफुल होते हैं। ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि विक्स वेपर रब में कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो छोटे बच्चों के लिए हार्मफुल हो सकते हैं, क्योंकि उनकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं विक्स वेपर रब की नहीं, बेबी विक्स रब की बात कर रही हूँ। मैं आपको इसका बॉक्स शो करती हूँ। ये है बेबी रब करके और सेकंड आता है, ये आता है विक्स वेपर रब करके। ये 2 डिफरेंट थिंग होते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे वेपर रब है, जिसे हमेशा छोटे बच्चों को नहीं अप्लाई करना चाहिए, जो ब्लू कलर के कैप में आता है। और सेकंड ये आता है बेबी रब करके, जिसका कैप होता है पिंक कलर का। ये छोटे बच्चों के लिए बिल्कुल सेफ है। इसे आप बच्चे के चेस्ट में, बच्चे के नेक में, बच्चे के बैक में, इवन बच्चे के सोल में भी अप्लाई कर सकती हैं। आप जब बच्चे के सोल में अप्लाई करें तो उसके बाद बच्चे को सॉक्स पहना दें, ताकि बच्चे के शरीर में गर्माहट बनी रहे। तो आप जब भी बच्चे के लिए विक्स लें, छोटे बच्चे के लिए, तो इस बात का जरूर ख्याल रखें कि हमेशा पिंक कलर के कैप, या तो जहाँ पे इस बात का ध्यान रखें जिस पर बेबी रब लिखा हो वाला ही विक्स यूज करें। हनी। रिसर्च में पाया गया है कि हनी इज बेटर देन मेडिसिन फॉर रिलीविंग कोल्ड एंड कफ, स्पेशली डार्क हनी या फिर बकवीट हनी, क्योंकि इनमें एंटीऑक्सीडेंट्स की प्रॉपर्टीज बहुत ज़्यादा होती हैं। तो आप ये ट्राई करें कि आपको डार्क हनी मिल जाए। अगर डार्क हनी नहीं मिल रहा तो कम से कम आप प्योर हनी जरूर यूज़ करें, जो आपके बच्चे के लिए बहुत ही बेस्ट होगा। और 1 मोर इम्पॉर्टेंट थिंग कि 1 साल से छोटे बच्चों को कभी भी हनी इंट्रोड्यूस नहीं कराया जाता। अगर आपका बच्चा 1 साल से बड़ा है तो आप उन्हें हनी दे सकती है, बट 1 साल से छोटे बच्चों को बिल्कुल भी हनी ना दें। 1 साल से 6 साल के बच्चों को ½ टीस्पून और 6 साल से 11 साल के बच्चे को 1 टीस्पून हनी दिया जाता है। 10th है चिकन सूप। कोल्ड एंड कफ में चिकन सूप को बहुत ही बेस्ट माना जाता है, लेकिन अगर आप चिकन सूप नहीं खाती तो आप कोई सा भी वेजिटेबल सूप ले सकती हैं। वेजिटेबल सूप में ओकरा का सूप सबसे ज़्यादा बेस्ट माना जाता है, ओकरा जिसे हिंदी में भिंडी कहा जाता है। नेक्स्ट है अनियन। आप ये सोच रहे होंगे कि किस तरीके से अनियन बच्चे के चेस्ट कंजेशन उसके कोल्ड कप में हेल्प कर देगा, बट अनियन जो है बहुत ही ओल्ड फैशन होम रेमेडी में माना जाता है। इसमें एक सल्फर नाम का प्रॉपर्टी होता है जो बच्चे के चेस्ट कंजेशन में बहुत हेल्पफुल होता है। इससे हमें कुछ भी नहीं करना, सिर्फ बच्चे की बेड या बच्चे का क्रीब जहाँ पे वहाँ पे इसे हमें कट करके उसके साइड पे रख देना है, जिससे बच्चे के चेस्ट कंजेशन में बहुत ही रिलीफ मिलेगा। लास्ट बट नॉट द लिस्ट, रेस्ट। रेस्ट बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है इम्यून सिस्टम बिल्ड करने में। जब बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा रेस्ट करते हैं तो उनका बॉडी उन इन्फेक्शन से फाइट करने में हेल्प करता है, इसीलिए बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा रेस्ट कराएं। ये सभी टिप्स वायरल इन्फेक्शन से हुए कॉमन एंड कोल्ड के रिलीफ या फिर चेस्ट कंजेशन के रिलीफ वाले टिप्स हैं। बट कई बार कोल्ड एंड कफ भी सीरियस कंडीशन ले लेते हैं, तो हमें किस कंडीशन में डॉक्टर को कॉल करनी चाहिए, उसके कुछ टिप्स। फर्स्ट, अगर बच्चा 3 महीने से छोटा है, उसे साथ में फीवर भी आ रहा है, तो मैं आपको डेफिनेटली यही सजेस्ट करूँगी कि आप उसे पीडियाट्रिस्ट को ही दिखाएं, क्योंकि डॉक्टर ही समझ सकेंगे कि उससे एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि डिफरेंट कोल्ड के डिफरेंट सिम्टम्स होते हैं जो डॉक्टर उन्हें चेक करके ही बता सकते हैं। सेकंड है, अगर बच्चा बहुत ज़्यादा फास्ट ब्रीदिंग कर रहा है, वो एक्स्ट्रा मसल्स यूज़ कर रहा है अपनी ब्रीदिंग के लिए,
तब भी आप डॉक्टर से सजेस्ट करें। बच्चे को हाई फीवर आ रहा है या फिर बच्चा बिल्कुल खाना बंद कर दिया, बहुत ज़्यादा फजी हो रहा है, साथ में अगर बच्चा 6 घंटे से ज़्यादा उसने पी नहीं किया है, इसका मतलब है कि बच्चा डिहाइड्रेट हो गया है। बच्चा अगर कंटिन्यू वोमिटिंग कर रहा है या फिर बच्चा अपने ईयर को पुल कर रहा है या फिर उसे ईयर में पेन हो रहा है, तो इस कंडीशन में भी हमें बच्चे को डॉक्टर को दिखाना चाहिए। होप सो ये सारे होम रेमेडीज आपके बच्चों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे। सो स्टे हेल्दी, स्टे फिट। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई चैनल। सी यू सून।